नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर ब्रिज बिहारी सिंह आप सभी का हम अपने चैनल में स्वागत करते हैं। और मैं आज आप लोग को छोटे बच्चों की सर्दी जुकाम से होने वाली समस्याओं के बारे में बताना चाहता हूं, और उसमें होने वाली समस्या के कारण जो इलाज संभव होता है मैं उस इलाज के बारे में बताऊंगा आप लोगों को। पहली बात जान लीजिए कि जो सर्दी जुकाम में जो दवा प्रयोग की जाती है, मैं उन सभी दवाओं को आज आप लोगों को दिखाऊंगा। और इन दवाइयों को आप लोग अपने घरों में ला कर रख लीजिए। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं 1 दिन से लेकर 6 महीना तक के, तो उनको विशेष सर्दियों में ध्यान देना पड़ता है, क्योंकि उनको जल्दी से निमोनिया की शिकायत हो जाती है, सर्दी जुकाम की शिकायत हो जाती है अगर माँ थोड़ा सा भी लापरवाही करती है तो हम कौन सी दवा लें, ऐसी कौन सा क्या करें कि वो जल्दी से हम लोग ठीक हो सकें, हमारे बच्चे ठीक हो सकें। तो मैं वही दवाइयाँ आप लोगों को बताऊंगा। और मेरी सबसे पहली दवा है एस्क्लोफिनेक पैरासिटामॉल। एस्क्लोफिनेक पैरासिटामॉल, ये नैनोनाइक इसका ब्रांड नेम है, लेकिन इसमें है जो एस्क्लोफिनेक पैरासिटामॉल है। और ये अगर बुखार है, सर्दी बुखार आ रहा है, तो उसमें ये दवा दी जाती है आसानी से कि ताकि बच्चे को बुखार आना बंद हो जाए और जो शरीर में दर्द होता है वो आना बंद हो जाए। क्योंकि उस बच्चे तो बता नहीं पाते हैं, तो उनको सर्दी जुकाम हो जाता है तो वो बहुत रोते हैं, तो ये दवा देने से उनको बहुत जल्दी राहत मिल जाती है। लेकिन ये तो सिर्फ दर्द और बुखार के लिए है। लेकिन इसके साथ में कुछ अगर उस बच्चे को शिकायत है, सर्दी में छींक आ रही है, तो उस अवस्था में उसको कौन सी दवा देनी चाहिए। उस दवा का नाम है मोंटीकोप। मोंटीकोप है मोन्टेलुकास्ट लिवोसिट्रिजिन। मोंटीकोप मोन्टेलुकास्ट लिवोसिट्रिजिन है। इसी दवा को सर्दी जुकाम बुखार में प्रयोग करना चाहिए। और इसके बाद एक दवा है बेटनेसाल ओरल ड्रॉप। बेटनेसाल ओरल ड्रॉप ये आप लोग दिखाई दे रहा हो आप लोगों को। अगर दवा नहीं दिखाई देती होगी तो मैं उसको आप लोग डिस्क्रिप्शन में इसका दवा का नाम भी डाल दूंगा कॉम्बिनेशन सहित, तो आप लोग कहीं से भी इसको ले सकते हैं। ये है बेटनेसाल ओरल ड्रॉप। आप लोग इस दवा को ध्यान से देख लीजिए। ये 3 दवा मैं कॉमनली यूज करता हूँ अगर छोटे बच्चों को सर्दी जुकाम बुखार हो जाती है तब। और मेरी चौथी दवा है मोक्सिकाइन सीवी ड्रॉप। मोक्सिकाइन सीवी ड्रॉप, ये देख लीजिए दवा आप लोगों को दिखाई दे रही होगी। मोक्सिकाइन सीवी ड्रॉप मैनकाइंड कंपनी का है। कंपनी चाहे कोई भी हो, लेकिन उससे मतलब नहीं होता है, क्योंकि हमें बस कम्बिनेशन से मतलब होता है। जैसे मैंने जो दवा बताई है नैनोनाइक, जो भी कुछ देर पहले दिखाया हूँ मैं, तो नैनोनाइक उसमें होता है एस्क्लोफिनेक पैरासिटामॉल। और दूसरी दवा थी मैंने बताया था मोंटीकोप, इसमें होता है कम्बिनेशन मोन्टेलुकास्ट लिवोसिट्रिजिन। ये सिरप में एक रूप में आता है, सस्पेंशन के रूप में आता है। इसको भी मैंने आप लोगों को दिखा दिया हूँ, तो इसको आप लोग आसानी से देख सकते हैं। और मेरी दूसरी दवा हो गई। और इसके बाद बेटनेसाल है और मोक्सिकाइन सीवी ड्रॉप। इन 4 दवाइयों का प्रयोग करने से बच्चे को सर्दी जुकाम बुखार आसानी से ठीक हो जाता है, कोई समस्या नहीं आती है। डॉक्टरों के पास ज़्यादा भाग दौड़ करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर इन दवाइयों से नहीं राहत मिलती है तो आप लोग किसी चाइल्ड रोग विशेषज्ञ के पास अपने बच्चों को ज़रूर दिखा दें। ये हमारी आप लोगों को सलाह है। अब इन 4 दवाइयों को कैसे देना है। अगर बच्चा 1 दिन से लेकर 6 महीने के बीच हो तो उसको 1 ml से 2 ml के बीच में सभी दवाइयों को सुबह शाम दोपहर
यानी कि 3 टाइम देना है इन चारों दवाइयों को। यानी पहली दवा कौन सी है, नेनोनाइक, उसमें कम्बिनेशन क्या है, एस्क्लोफिनिक पैरासीटामॉल। दूसरी दवा है मोंटीकोप, उसमें कम्बिनेशन क्या है, मोन्टेलुकास्ट लिबोसिट्रिजीन, इसको भी। तीसरी दवा है बेटनेसाल ओरल ड्राप, और चौथी दवा है मोक्सिकाइन सीबी 625 ड्राप। यानी कि इन चारों दवाइयों में से 1-1 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम अगर बच्चे को दिया जाए तो बुखार और खांसी सर्दी आसानी से ठीक हो जाएगा। उसको जो निमोनिया की भी शिकायत रहेगी तो उसको भी इस दवा से ठीक हो जाएगा, मात्र 1-आध हफ्ते के अंदर ही। तो इसलिए आप लोग ज़्यादा घबराएं नहीं और इन दवाइयों का सेवन अपने बच्चों को कराएं। घरों में ज़रूर रखें, क्योंकि जाड़े का मौसम आ गया है, ये समस्या बहुत आम हो जाती है जाड़ों में। तो ये तो मैंने आप लोगों को बता दिया क्या कि ये एलोपैथिक दवाइयाँ हैं, एलोपैथिक दवाइयाँ। तो इन अगर ये जब समस्या ज़्यादा होती है तब के लिए होती हैं, और नॉर्मल भी दिया जा सकता है, लेकिन ज़्यादा होती है तब दी जाती है, तब बेहतर रहता है। लेकिन इन चारों दवाइयों का तो मैंने आप लोगों को डोज ही बता दिया, और कितनी मात्रा में देना है, कब कब देना है, मैंने ये सब बता दिया। इसमें कम्बिनेशन क्या है मैंने भी बता दिया। बेटनेसाल ओरल ड्राप में बेटा मेथासोम सोडियम होता है, इसका भी मैंने बता दिया। इन चारों दवाइयों का किसी भी कंपनी का हो उससे मतलब नहीं है, लेकिन इसी कम्बिनेशन की सभी दवाइयाँ लाकर अपने बच्चों को पिलाएं, निश्चित ही बच्चा ठीक हो जाएगा। वो चाहे 1 दिन का हो और चाहे 6 महीने का हो। और ये तो हमने आप लोगों को बता दिया क्या कि बच्चों के लिए, छोटे बच्चों के लिए। लेकिन अगर मान लीजिए कि अगर इस दवा से ठीक हो जाता है, आराम मिल जाता है, तो उसके बाद अपने बच्चे को एक होम्योपैथिक मेडिसिन है फेरोसिन, ये फेरोसिन है, होम्योपैथिक मेडिसिन है। इसको भी अगर बच्चे को आधा यानी कि 1/4 चम्मच में अगर दिया जाए 3 टाइम या 4 टाइम, तो उसको सर्दी जुकाम बुखार बिल्कुल ठीक हो जाता है। अगर ये चारों दवाइयाँ जो मैंने पहले बताया था वो दवा अगर नहीं मिलती है तो ये होम्योपैथिक मेडिसिन की दवा अपने घर में ज़रूर रखें। ये छोटे भी लोग पी सकते हैं और बड़े लोग भी इसको पी सकते हैं सर्दी जुकाम बुखार में। तो अगर छोटे बच्चों को पिलाना होता है तो अगर एक छोटा चम्मच होता है तो उसमें 1/4 भाग पिलाना है 3 से 4 टाइम, तो बच्चे के सर्दी जुकाम बुखार ठीक हो जाता है और बच्चे को कोई समस्या नहीं आती है। तो होम्योपैथिक दवा भी मैंने बता दी है आप लोगों को, और ये भी दवा मैंने आप लोगों को बता दी है। अब एक आता है तुलसी ड्राप। तुलसी ड्राप किसी भी कंपनी का हो, चाहे डाबर का हो, बैद्यनाथ का हो, चाहे किसी भी कंपनी, उससे हमसे कोई मतलब नहीं। तुलसी ड्राप अगर बच्चे को दिया जाए दूध में, माँ के दूध में आधा बूंद, तो उसको सर्दी जुकाम बुखार नहीं होगा, बच्चा ठीक हो जाएगा। तो मैं आज के लिए बस आप लोगों को इतना ही। आप लोग मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट भी ज़रूर लिखें। जय हिंद।